बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फ़ैसल है और आज हम चैंगहोंग रूबा एयर कंडीशनर के बारे में बात करेंगे। जिस मॉडल के बारे में बात करेंगे वो है CSDH 18 BBW। जैसे नाम से ही जाहिर है 18,000 BTU 18 डिपिक्ट कर रहा है 18,000 को। 18,000 BTU का AC 1.5 टन का AC कहलाता है, 1.5 टन। ये इसका पैनल है जी, काफ़ी बड़ा पैनल है माशाल्लाह। 1025 मिलीमीटर का पैनल है। 1025 मिलीमीटर एक अच्छा साइज़ होता है। मार्केट में जो नॉर्मल AC अवेलेबल हैं वो 950 मिलीमीटर के ACs अवेलेबल हैं, लेकिन क्योंकि ये 1025 का है तो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साइज़ है इसका 1.5 टन के AC में। ये DC इन्वर्टर है और DC इन्वर्टर के साथ साथ ये एनर्जी सेविंग है। एनर्जी सेविंग के साथ इसकी जो इसके अंदर फिन्स यूज़ किए हुए हैं वो गोल्ड फिन है, इंडोर के भी और आउटडोर के भी। ठीक है, इसके जो मेन फीचर्स हैं वो चैंगहोंग रूबा ने यहाँ पर मेंशन कर दिए। एनर्जी सेविंग है, लो वोल्टेज स्टार्टअप है। दैट मीन्स कि आप किसी ऐसी जगह पर रहते हैं जहाँ पर वोल्टेज की फ्लक्चुएशन रहती है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर 135 वोल्टेज तक भी आपके इलाके में आ रहे हैं तो ये फिर भी ऑपरेट करेगा, तो आपको परेशानी की कोई ज़रूरत नहीं है कि आप एक ऐसे मंथ में हैं जहाँ पर एनर्जी फ्लक्चुएशंस बहुत ज़्यादा होती हैं, बार बार आती जाती हैं और आपका AC कहीं ख़राब ना हो जाए फ्लक्चुएशंस की वजह से, तो परेशानी की कोई ज़रूरत नहीं है। 135 वोल्टेज तक भी अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो ये ऑपरेट हो जाएगा ईजीली। इसमें टर्बो कूलिंग एंड हीटिंग का फंक्शन है। टर्बो क्या होता है जी? टर्बो है कि एक ऐसा फीचर है कि आपकी कूलिंग और हीटिंग बड़ी रैपिड होती है। कैसे होती है वो मैं आपको आगे शो करवाऊँगा। इसमें लॉन्ग एयर थ्रो का फंक्शन है। लॉन्ग एयर थ्रो का फ़ीचर इन्होंने दिया हुआ है। ये एक ऐसा फ़ीचर है कि अगर आपका कमरा जो है वो 12 बाई 12 होता है नॉर्मली घरों का, इससे भी बड़ा है आपका, अगर जो रूम है वो 13 इंटू 13 है, तो तब भी आपके पूरे कमरे को ये ईज़िली और अच्छी एंड तक आपकी जो एयर थ्रो होगा वो पहुंचाएगा। ठीक है, 150 स्क्वायर फीट के AC, बल्कि इसे 150 से 200 स्क्वायर फीट का जो रूम है उसके लिए ये काफ़ी है। अच्छा, इसके अंदर जो इंडोर और आउटडोर हैं दोनों के जो फिन्स यूज़ किए हुए हैं वो गोल्ड फिन है। गोल्ड फिन का फ़ायदा ये होता है कि एक ऐसा गोल्ड फिन का फ़ायदा ये है कि हाँ, आप किसी ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पर नदी नाला आपके पास है, जहाँ पर उस एरिया में मॉइस्चर ज़्यादा है। ठीक है, तो आपका जो इसके अंदर कंडेंसर्स वगैरह हैं वो ख़राब नहीं होंगे क्योंकि गोल्ड फिन की यूज़ किया हुआ है। ये रस्ट से बचाते हैं आपका, मतलब जो रस्ट वगैरह आ जाती है ना इसके ऊपर, तो उस चीज़ को नहीं होने देते, बल्कि उसकी जो पाइपिंग है वो गोल्ड कलर का है, गोल्ड फिन यूज़ किया हुआ है। ठीक है, तो रस्ट फ्री है, परेशानी की ज़रूरत नहीं होती इसमें। 100% कॉपर पाइपिंग है इसके अंदर। मैं आपको दिखाता हूँ इसके, ये देखें जी, इसका अगर हम पैनल खोलते हैं, ठीक है, पैनल खोलते हैं तो इसके पैनल में ये देखें जी, इसके में आप ये देखें, इसके जितने भी अंदर पाइपिंग हैं वो सारे गोल्ड फिन है। ठीक है, और कंडेंसर इसका कॉपर पाइपिंग की हुई है। ठीक है, तो इसकी जो कॉपर पाइपिंग की वजह से ये एनर्जी सेविंग भी होता है। इसका जो फ़िल्टर्स हैं वो बड़े इजीली आप निकाल सकते हैं, साफ़ करके दोबारा इसके अंदर आप डाल सकते हैं। ठीक है, कोई भी लेमैन इसे इजीली ऑपरेट कर सकता है। यहाँ पर निकालें, जब आपने साफ़ करना है, साफ़ करने के बाद इसे यहाँ पर आप दोबारा से लगा दें। ठीक है, ये एनर्जी जो इसकी एनर्जी कंजम्पशन की हम बात करते हैं तो इसकी एनर्जी जो है ये स्टार्ट होता है, ज़ीरो से स्टार्ट होता है क्योंकि DC इन्वर्टर है। ज़ीरो से स्टार्ट होने के बाद मैक्सिमम टेम्परेचर जब होता है, गर्मी ज़्यादा होती है, 40, 42, 43 इतना टेम्परेचर है, तो तब भी ये ज़ीरो से स्टार्ट होकर मैक्सिमम 13 एम्पेयर्स तक जाता है, लेकिन कुछ टाइम के लिए, मिनिमम मिनट्स के लिए जाने के बाद फिर जैसे ही आपका रिक्वायर्ड टेम्परेचर की तरफ रूम का टेम्परेचर आता है तो ये 13 से डाउन होकर ये 1.6 एम्पेयर तक आ जाता है, 1.6 एम्पेयर तक। और अपना जो रूम का टेम्परेचर मेंटेन करने के बाद जो ये नॉर्मल एम्पेयर्स ले रहा होता है तो 2 एम्पेयर आप देखें कितना कम हो गया कि 2 पंखों के बराबर, 2 फैंस के बराबर आपकी ये एनर्जी कंज्यूम करता है। ठीक है, तो परेशानी की बात नहीं है इसमें। आपका जो एनर्जी का बिल आएगा वो भी बहुत कम आएगा। ठीक है, तो आप इसे खुलकर पूरा, मतलब जो समर सीज़न है आप अच्छे से गुजार सकते हैं। इसका जो आउटडोर है वो भी बड़ा साइज़ में,
ठीक है। और साथ साथ इसके जो मेरे ख्याल में मैक्सिमम फ़ीचर्स मैं बता चुका हूँ। इसका जो फ्लैपर है वो बड़ा अच्छा है, ठीक है आपको। और इसकी जो प्लास्टिक है, क्योंकि वाइट कलर है, प्लास्टिक वर्जन प्लास्टिक यूज़ की हुई है, ठीक है, रिसाइकल्ड प्लास्टिक नहीं है, बड़ी अच्छी इसकी फिनिशिंग है, ठीक है। तो और पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है, ठीक है। प्राइस में इकोनॉमिकल है और मार्केट कंपेटिटिव प्राइस है इसकी, ठीक है। और आपको पूरे पाकिस्तान में हर जगह अवेलेबल है। इनका आफ्टर सेल का नेटवर्क बड़ा अच्छा है, टाइमली रिस्पॉन्ड करते हैं, टाइमली आपकी कंप्लेंट रिजॉल्व होती हैं, ठीक है। तो जब हम किसी इस तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट पर पैसे लगाते हैं तो सबसे पहला हमारे जहन में यही सवाल आता है कि यार कितनी इसकी वारंटी वगैरह क्या होगी, ठीक है। तो इनकी क्योंकि प्रोडक्ट बहुत अच्छी है, इसके अंदर कंप्रेसर जो यूज़ किया हुआ है वो GMCC का तोशिबा का कंप्रेसर यूज़ किया हुआ है। तोशिबा का कंप्रेसर वर्ल्ड वाइड आपको पता है रिनाउंड कंपनी है तोशिबा, ठीक है। कंप्रेसर अच्छा यूज़ होने की वजह से ये कॉन्फिडेंट हैं कि हमारी प्रोडक्ट अच्छी है, तो इसमें कंप्लेन भी नहीं आएगी, तो कंप्लेन भी नियर टू ज़ीरो है, ठीक है। तो आप इसे कॉन्फिडेंटली परचेज़ कर सकते हैं। और इसकी जो पार्ट्स की वारंटी है वो 1 साल की है और इसके जो कंप्रेसर की वारंटी 3 साल की वारंटी है, ठीक है। और आफ्टर सेल भी जब अच्छी होगी तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगा, ठीक है। आप अगर कहीं प्रॉब्लम आता है डू लेट देम नो, ये आपको बड़ा टाइमली रिस्पॉन्ड करके उसको टाइमली रिजॉल्व भी कर देते हैं। तो मेरे ख्याल में मैंने कोशिश की है कि इसके जो मेन फ़ीचर्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। अगर कुछ रह गया है तो प्लीज़ डू लेट मी नो इन कमेंट सेक्शन, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको भी इलेबोरेट कर सकूं और आप लोगों से शेयर कर सकूं। थैंक यू सो मच जी।